हेलो गाइस, तो ये है विटारा ब्रेजा का डीजल कार और उसका इंजन ये है। और ये इंजन मिसफायर कर रहा था, बहुत ही ज़्यादा पिकअप भी नहीं था। तो इसका इंजन खोला गया है। इंजन खोलने के बाद पता चला कि सिलेंडर में मिसफायर कर रहा था। आप लोग भी देख सकते हैं, ये इसका हेड रहा और ये ब्लॉक है और वहाँ पे कैमशाफ्ट रखा है। तो किस सिलेंडर में मिसफायर कर रहा था? सबसे ज़्यादा 2 नंबर सिलेंडर में मिसफायर कर रहा था। उसके बाद 1 नंबर, उसके बाद 3 नंबर, उसके बाद 4 नंबर। सबसे अच्छा काम कर रहा था 4 नंबर सिलेंडर, सबसे ख़राब काम कर रहा था 2 नंबर सिलेंडर। तो इसका वाल चेंज होगा, वाल गाइड चेंज होगा। और इसका पिस्टन ठीक है, पिस्टन कोई दिक्कत नहीं है, न स्लिप में दिक्कत है। तो ये सब चेंज नहीं होगा, इसका हेड का काम होगा।